जैसा कि देख सकते हो आप लोग, हमारे पास ये मिक्सर में लगने वाली स्टील मिलने वाली है, काफ़ी हैवी में। ये देख सकते हो आप, ये दबाने से नहीं दबेगी। और इसके अगर प्राइस की बात करें तो ये आपको हमारे पास सिर्फ 40 रुपए की मिलने वाली है। और ये देख सकते हो 1631 वाला कपलर मिलने वाला है। इसके प्राइस की बात करें तो ये आपको हमारे पास अगर पूरा पैकेट लेते हो तो ये आपको 650 रुपये का मिलने वाला है। और देख सकते हो मिक्सर में ये कपलर जो लगते हैं मिक्सर के अंदर, उसमें कपलर लेने हैं अगर किसी भाई को चाहिए तो ये आपको सिर्फ 40 रुपये का हमारे पास मिलने वाला है। सर के आपको सारे सॉकेट मिलने वाले हैं, सारी स्टील मिलने वाली है। कोई भी स्पेयर पार्ट चाहिए किसी भाई को तो डिस्प्ले पे नंबर आ रहा है, कॉल करो, पूरी जानकारी मिलेगी आपको और घर बैठे ये स्पेयर पार्ट आप मंगा सकते हो।